अगर आप इसको सही नहीं करोगे तो आपका जो सॉन्ग है या कोई भी वॉइस है वो आपको एक में सुनाई देगा, एक में सुनाई नहीं देगा यहाँ पे। तो इसको आपको ऑन कर लेना है अगर आपका फ़ोन कॉल में भी प्रॉब्लम आ रहा है। एक ईयरबड्स में आवाज़ आ रही है और एक में आवाज़ नहीं आ रही है, चाहे ईयरबड्स हो या आपका नेक बैंड हो, दोनों में यही प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी। आखिर ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है? आप देखिए ईयरबड्स ले आते हैं और अपने मोबाइल से जब आप देखिए इससे कनेक्ट करते हैं तो आपके मोबाइल में क्या दुकानदार कहता है कि भाई आपके मोबाइल में प्रॉब्लम है, लेकिन आपको मैं बता दूं कि ये इसमें प्रॉब्लम नहीं होती है, ना ही ईयरबड्स में होती है। मोबाइल की एक सेटिंग होती है जो आपको करनी होती है, जिसके बाद आपके जो ईयरबड्स और नेक बैंड में जो वॉइस होती है वो आना स्टार्ट हो जाएगी। आपको करना क्या है वो देखिए मैं आपको बता दूँगा। कई बार क्या होता है कि अपना जो ईयरबड्स है ऑटोमेटिक डिस्कनेक्ट हो जाता है, या इसमें आवाज़ आती है और कई बार इसमें नहीं आती है, और जब हम इनको कनेक्ट करते हैं तो दोनों में ही आवाज़ नहीं आती है बहुत सी बार। तो देखिए आज की इस वीडियो में आपके सारे डाउट क्लियर कर दूंगा, वीडियो को सिर्फ लास्ट तक देखते रहना। आपको देखिए सबसे पहले करना क्या है, अपना ईयरबड्स हो या आपका नेक बैंड हो, जब आप उसको कनेक्ट कर रहे हो तो आपको सबसे पहले आपको इस प्रकार से इसको दबा कर रखना है। आपका अगर ईयरबड्स है तो, नेक बैंड है तो उसके अंदर आपका एक बटन होता है पावर का, उसको आपको दबा कर रखना है। इस प्रकार से जब आप इसको दबा कर रखोगे तो उसके बाद यहाँ पर आपको करना क्या है, अभी देखिए आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है। यहाँ से देखिए मैं अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाता हूँ। ये हमारे मोबाइल की सेटिंग है, इसमें अभी हम देखिए ब्लूटूथ पर क्लिक करते हैं, और जब हम ब्लूटूथ पर जाएंगे तो यहाँ पर हमारा ईयरबड्स हमको निकाल लेना है। और देखिए यहाँ पर हमारा ईयरबड्स रियलमी ईयरबड्स आ चुका है, इस पर हम क्लिक कर देते हैं। जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो पेयर का ऑप्शन आ गया और इसमें हम पेयर पर क्लिक कर देते हैं। देखिए सबसे पहले जब आप इसको कनेक्ट कर लोगे तो उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ कि आखिर आपको करना क्या है। देखिए आपको करना क्या है, अभी ध्यान से देखिएगा। आपको देखिए अपने मोबाइल में बैक हो जाना है सेटिंग में, और अभी आपको देखिए ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, कौन सा, देखिए ये देखिए अलग अलग प्रकार की सेटिंग होती है, लेकिन इसमें आपको एडिशनल सेटिंग दिखाई देगा। इस एडिशनल सेटिंग में जब आप जाओगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एक्सेसिबिलिटी, ये रहा, इस पर हमें क्लिक कर देना है। जब आप एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको विजन ऑप्शन दिखाई देगा, उसके बाद यहाँ पर आपको हियरिंग ऑप्शन दिखाई देगा। हियरिंग के अंदर आपको ऑप्शन दिखाई देता है देखिए ऑडियो बैलेंस, यही सबसे बड़ा जोल होता है। यहाँ पर देखिए जब ये आपका लेफ्ट में हो जाता है, यहाँ पर देखिए इस प्रकार से राइट में हो जाता है तो आपका राइट वाला बजेगा, और यहाँ पर आपका देखिए जब ये लेफ्ट में हो जाता है तो ये सिर्फ आपका लेफ़्ट वाला ही इसके अंदर ईयरबड्स बजेगा, या आपका साउंड जो भी होगा सॉन्ग होगा वो सुनाई देगा। कई बार क्या होता है कि जो भी कॉल आती है तो कॉल इस ईयरबड्स में सुनाई नहीं देता है, ऑटोमेटिक डिस्कनेक्ट हो जाता है, कॉल कट हो जाता है। आपको देखिए करना क्या है, आपको सबसे पहले सेटिंग में आना है और यहाँ पर आकर आपको देखिए हियरिंग वाला जो ये ऑप्शन है इसको आपको देखिए क्या करना है, इसमें मोनो कर लेना है। बीच में आपको देखिए यहाँ पर आपको ना तो इस तरफ रखना है और ना इस तरफ, आपको सिर्फ इसको बीच में रखना है, इसको इस तरफ। देखिए यहाँ पर ध्यान से, और उसके बाद देखिए यहाँ पर ऊपर की तरफ एक ऑप्शन और दिखाई दे रहा है मोनो ऑडियो। इस मोनो ऑडियो को आपको ऑन मिलेगा तो इसको आपको ऑफ कर देना है। देखिए आपका ईयरबड्स जो है, अभी आप इसके अंदर सॉन्ग सुनोगे या कुछ भी सुनोगे या आप किसी पास कॉल करोगे तो आपको दोनों के अंदर साउंड सुनाई देगा। कई बार क्या होता है, अगर आपका जो यहाँ पर ईयरबड्स के अंदर प्रॉब्लम आता है तो आप क्या करें, अपने ब्लूटूथ में इस प्रकार से जाएं। यहाँ पर आपको एक बार जाकर क्या करना है, यहाँ पर देखिए ये रहा, इसमें ऑप्शन दिखाई देंगे फ़ोन कॉल्स, ये ऑफ हो जाता है, और यहाँ पर देखिए मीडिया ऑडियो ये भी ऑफ हो जाता है। देखिए ये सब ऑफ हो जाते हैं तो इसके कारण देखिए आपका जो कॉल आता है तो वो कॉल सुनाई नहीं देता है, और ऑडियो होता है वो ऑडियो भी सुनाई नहीं देता है। तो आपको करना क्या है, देखिए आपको सिर्फ यहाँ पर ऊपर की तरफ ये स्क्रॉल करना है और यहाँ पर देखिए इस ब्लूटूथ वाले को दबा कर रखना है, और जो भी आपका यहाँ पर ईयरबड्स कनेक्ट है उस पर आपको क्लिक कर देना है। ये मेरा ईयरबड्स कनेक्ट है तो इसके ऊपर हमने क्लिक किया। यहाँ पर देखिए फ़ोन कॉल्स वाले ये ऑफ हो जाते हैं तो इनको आपको वापस ऑन कर देना है। दोनों को जब आप ऑन कर दोगे तो आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी, और जो एक तरफ वन साइड ईयरफोन प्रॉब्लम आ रही थी वो भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपका ईयरफोन दोनों एक साथ साउंड देने लग गया हो तो देखिए दोस्तों इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना। मिलते हैं हम दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।